अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मेरे चैनल में खुश आमदीद। ये मेरे पास दो कैपेसिटर हैं। एक है 40 माइक्रोफैरड प्लस माइनस 5%, 450 वोल्ट एसी का है, और ये 50 माइक्रोफैरड और 5 माइक्रोफैरड। ये दोनों कैपेसिटर एसी के कंप्रेसर में इस्तेमाल हो रहे हैं। ये कंप्रेसर और फैन के लिए, ये कंप्रेसर के लिए। इनको कैसे टेस्ट करेंगे? अगर तो आपको इलेक्ट्रॉनिक्स में अच्छा एक्सपीरियंस नहीं है तो कभी भी इसको टेस्ट ना करें, क्योंकि हम लाइव वोल्टेज के साथ डील करेंगे। सेफ्टी का ख्याल रखिए, और कभी भी इसके टर्मिनल्स को डायरेक्टली टच नहीं करेंगे जब तक इस पे वोल्टेज वेरीफाई करेंगे। अगर वोल्टेज होंगे तो उसको डिस्चार्ज करेंगे, अदरवाइज़ ये बहुत ही ख़तरनाक होता है। डीसी वोल्टेज पे सेट कर लें मल्टीमीटर को डीसी वोल्टेज पे सेट किया, इस पे वोल्टेज देख लें, कोई वोल्टेज नहीं है तो ये सेफ है। अगर इस पे वोल्टेज होंगे तो अमूमन क्या किया जाता है कि इसके दोनों पॉइंट्स को जंपर कर दिया जाता है। ऐसा करने से ये स्पार्क देगा और डिस्चार्ज हो जाएगा। इसके बाद अभी हम इसको देख लेते हैं कॉमन, और इस पे तो ये देखें 8.4 वोल्ट मौजूद है इस पे, और इस पे 7 वोल्ट है। अगर इस पे वोल्टेज मौजूद हो तो इसको डिस्चार्ज करेंगे। सेफ्टी का हमेशा ख्याल रखिए। मल्टीमीटर को कैपेसिटेंस पे कर लें। ये 40 माइक्रोफैरड का कैपेसिटर है और ये टोटल 98 नैनोफैरड बता रहा है। ये वाला 40 माइक्रोफैरड वैल्यू है और 98 नैनोफैरड, तो ये कैपेसिटर ख़राब है। इसको देख लें कॉमन, और ये जो फैन वाला कैपेसिटर है ये बता रहा है 4.96 माइक्रोफैरड। 5 माइक्रोफैरड वैल्यू है, प्लस माइनस 5% होता है, तो ये कैपेसिटर ठीक है। इसको देख लें, ये 49.9 माइक्रोफैरड बता रहा है, तो ये कैपेसिटर ठीक है। इसकी 50 माइक्रोफैरड वैल्यू होनी चाहिए, तो ये ठीक है। ये तो है इसका मल्टीमीटर पे टेस्ट। सीरीज़ लैंप ले लीजिए, अगर आपके पास नहीं है तो सादा तरीके से एक 2 वायर केबल लेते हैं। उसकी एक तार तो सीधी जाने देंगे हम टेस्ट पॉइंट की तरफ, और दूसरी वायर को कट करेंगे। इस तरह लैंप के दोनों पॉइंट्स पे ये वाली वायर लगा दी हमने। ये जो फ्री एंड बच गए हमारे, एक लैंप से आ रही है और दूसरी डायरेक्टली सॉकेट से आ रही है। कभी भी जब पावर अप्लाई करेंगे तो इसके ओपन एंड्स को टच नहीं करेंगे, हम हाथ से इसको टच नहीं करेंगे। अभी इसको लगाएंगे तो ये कैपेसिटर बिल्कुल कोई इंडिकेशन नहीं आ रही, लैंप्स बिल्कुल खामोश है। इसमें देखेंगे लैंप डिम है। ये 5 माइक्रोफैरड का कैपेसिटर है। अगर इसको देखेंगे तो फुल ब्राइट है, ये ठीक कैपेसिटर है। इस तरीके से हम इन कैपेसिटर्स को चेक कर सकते हैं। जब भी आप टेस्ट कर लें उसके बाद इसको डिस्चार्ज करें, वरना जैसे ही कोई टच करेगा तो ये झटका दे सकता है। ये कैपेसिटर ठीक है, ये ख़राब है। वीडियो मालूमाती हो तो लाइक कीजिएगा, सवाल हो तो कमेंट में लिखिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सबको सलामत रखे, अपनी हिफाजत में रखिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।